हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों जब भी आप लोग यहाँ पर कॉल में बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको आवाज़ जो है डबल सुनाई देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से जो है ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों कभी-कभी क्या प्रॉब्लम आता है कि जब आप लोग कॉल में बात करते हैं, तो आपको जो है आवाज़ डबल सुनाई देता है, ठीक है? या तो फिर आपको आपका ही आवाज़ जो है सुनाई देता है। तो यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम होता है ना, वो आपको सबसे पहले जो है क्यों आता है, तो इसके बारे में मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम रहता है, वो आपको नेटवर्क इशू के कारण आता है दोस्तों। जब भी आपके मोबाइल पर नेटवर्क नहीं रहता है या तो फिर अचानक से नेटवर्क जो है चला जाता है, तब आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो इसको जो है ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो दोस्तों आप लोगों को अपने मोबाइल में जब भी आपको ये प्रॉब्लम आता है ना, तो आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में फ्लाइट मोड एक सेटिंग होता है, यानी कि एयरप्लेन मोड करके। तो आपको यहाँ पर सेटिंग में जाके एयरप्लेन मोड जो है आपको ऑन कर देना है, ठीक है? तो आपको ऑन करने के बाद आपको उसको जो है फिर से जो है बंद कर देना है। तो आप लोग जैसे ही अपने मोबाइल में ये जो फ्लाइट मोड, एरोप्लेन मोड करके सेटिंग रहेगा, उसको ऑन करके बंद करेंगे, तो इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल में थोड़ा बहुत नेटवर्क आ जाएगा। तो इससे हो सकता है कि आपका प्रॉब्लम जो है ठीक हो सके। बट अगर जो है फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो ना आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको जो है एप्लीकेशन में जाना है, ठीक है? और यहाँ पर आने के बाद ना आपको ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करना है और इस तरीके से आपको जो है डायलर पैड को लिख के सर्च करना है। तो आप यहाँ पर इस तरीके से जो है डायल पैड लिखिए। अगर नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर सिंपल सा कॉन्टैक्ट लिखेंगे, तो आपके मोबाइल का डायलर पैड यानी कि जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट है वो जो है यहाँ पर वो एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएगा। तो आप लोग इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पर इसको क्लियर कैचे कर लीजिए, इस तरीके से क्लियर कैचे कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेटवर्क सर्च करना है, ठीक है? तो इस तरीके से नेटवर्क सर्च करिए। अगर नेटवर्क सर्च करने से नहीं आता है ना, तो आप लोगों को क्या करना है, आपको जो है डेटा लिखना है। डेटा लिखने से भी अगर एक जो होता है वो एप्लीकेशन नहीं आ रहा है, ठीक है? तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको, तो चलिए ठीक है, वहाँ से नहीं तो आपको मैं एक और सेटिंग बता देता हूँ। यहाँ पर आपको जो है सेटिंग में ही एपीएन सेटिंग करने को मिलेगा। तो आप सेटिंग को ओपन करिए और नेटवर्क सेटिंग में जाइए और यहाँ से दोस्तों आप लोगों को डायरेक्टली जो है एपीएन सेटिंग करने को मिल जाएगा, ठीक है? आप लोग अपना नंबर सर्च करेंगे, मतलब सेलेक्ट करेंगे और नीचे में आपको एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ से आपको ये जो एपीएन सेटिंग है ना, उसको रीसेट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करके आ रहा है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके ये जो एपीएन सेटिंग है उसको आप रीसेट कर दीजिए। इससे जो है आपके मोबाइल का जो नेटवर्क इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। तो फिर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है?